नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो मैकबेरी सिरप लाए हैं जो कि खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। इसका मार्केट में दाम है 119 रुपया 75 पैसा। आप इसे किसी मेडिकल से ले सकते हैं। अगर खांसी गीला हो या सूखा खांस रहे हैं तो इस सिरप के एक बार प्रयोग करके देखें। एक ढक्कन 3 टाइम। बच्चों को इस सिरप नहीं देना है, अडल्ट के लिए है। कितना पुराना खांसी ठीक हो जाएगा 24 घंटा में।